आदित्य जी कल में दोस्तों आज आपको बताने जा रहे हैं ये जो बेल्टोन का जो स्टेनोग्राफ़र का रिज़ल्ट आया था उसके बारे में। टाइपिंग का डेट आ गया। जी हाँ दोस्तों, टाइपिंग का डेट जो है सो आ गया है। और ये कब जो है सो टाइपिंग लिया जाएगा, किस दिन जो है सो उसके बाद शॉर्ट हैंड का एग्ज़ाम लिया जाएगा, वो सारे चीज़ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और कितने नंबर का होगा, कितना टाइम दिया जाएगा, वो सारा चीज़ आपको इस वीडियो में बताने का प्रयास करेंगे। तो आप लोग क्या करेंगे, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी जो है सो दोस्तों तक पहुंच सके। उसके बाद अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। तो चलिए दोस्तों, हम आपको आगे जो है सो इस वीडियो में सारा चीज़ बताने का प्रयास करते हैं। तो आप लोग जो है सो इस चीज़ को ध्यान दें और देखिए जो इसमें क्या दिया गया है वो सारा चीज़ आपको हम जो लाइव प्रूफ बताने का प्रयास करते हैं। तो आप लोग जो है सो इसको आराम से देखें और ये ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देख लेंगे यहाँ पे दिया गया है कि बिहार स्टेट इलेक्ट्रॉनिक्स डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड, यहाँ पे पत्रांक दिया 27/05/2023 और दिनांक 1/6/2023 को दिया गया है। यहाँ पे देख लेंगे ये ऑफिशियल नोटिस दिया गया है। यहाँ पे बेल्टोन के द्वारा आयोजित स्टेनोग्राफर के MCQ परीक्षा 2022-23 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों हेतु टाइपिंग एवं आशुलिपिक की सूचना यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे दिया गया है कि फर्स्ट में नवंबर 2022 तथा जनवरी 2023 में संपन्न विज्ञापन संख्या 462/2020 दिनांक 24/1/2020 MCQ की परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों हेतु टाइपिंग एवं आशुलिपिक की परीक्षा दिनांक 1/7/2023 को निर्धारित की गई है। यहाँ पे देख लेंगे कि टाइपिंग एवं आशुलिपिक यानी टाइपिंग और शॉर्ट हैंड दोनों का जो एग्ज़ाम लिया जाएगा जो 1/7/2023 को ही लिया जाएगा ओनली। उसके बाद देख लेंगे कि MCQ में सफल सभी अभ्यर्थी के लिए आशुलिपिक एवं टाइपिंग की परीक्षा एक ही दिन ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, शॉर्ट हैंड भी और टाइपिंग का दोनों का जो एग्ज़ाम एक ही दिन लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया है टाइपिंग दक्षता अंग्रेजी में 30 वर्ड प्रति मिनट या हिंदी में 25 वर्ड प्रति मिनट होगी। इससे पिछले वीडियो में भी आपको बताए थे कि किसी एक में आपको जो हर हाल में एग्ज़ाम पास करना होगा, बट एक जो है सो टाइपिंग लिया जाएगा दोनों में, अनिवार्य बैठना दोनों में है। इसीलिए जो है आप लोग किसी एक में अच्छा से जो है सो आप लोग टाइपिंग बना लीजिए अगर नहीं बना है तो। लेकिन जो है सो टाइपिंग जो एग्ज़ाम है वो देना है, दोनों को अनिवार्य है। उसके बाद यहाँ पे देख लेंगे कि यहाँ पे दिया गया है कि केवल हिंदी परीक्षा अथवा हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषा की परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख लेंगे कि अगर बहुत सारे स्टूडेंट है जो मतलब कहते हैं कि हमको हिंदी आता है, इंग्लिश नहीं आता, इंग्लिश आता है तो हिंदी नहीं आता है, तो उन सब के लिए बहुत ही ये बेहतरीन चीज़ है। यहाँ पे दिया गया है आशुलिपिक परीक्षा का स्तर हिंदी एवं अंग्रेजी 80 वर्ड पर मिनट होगा और इच्छा अनुसार अभ्यर्थी केवल अंग्रेजी अथवा केवल हिंदी परीक्षा अथवा हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषा की परीक्षा में शामिल हो सकता है। इसमें से किसी एक भाषा में आप लोग जो है सो यहाँ पे परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद दिया गया हिंदी टाइपिंग टेस्ट मंगल फॉन्ट तथा रेमिंगटन गेल कीबोर्ड पर ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, रेमिंगटन गेल के मंगल फॉन्ट पे आप लोग जो है सो टाइपिंग करिए। उसके बाद दिया गया है कि यहाँ पे परीक्षा हेतु एडमिट कार्ड का लिंक बेल्टोन के वेबसाइट पर जून के अंतिम सप्ताह में उपलब्ध हो जाएगा। एडमिट कार्ड रजिस्ट्रेशन नंबर एवं जन्म तिथि उपयोग कर डाउनलोड किया जा सकेगा। आप लोग जो है बेल्टोन के वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप लोग डायरेक्ट जा कर के और जून के अंतिम सप्ताह में जो आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देख लेंगे कि दिया गया है कि एडमिट कार्ड रजिस्ट्रेशन नंबर जन्म तिथि उपयोग करके डाउनलोड किया जा सकेगा। उसके बाद दिया गया एडमिट कार्ड में तिथि, समय व परीक्षा स्थल एवं अन्य विवरण अंकित रहेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो अन्य विवरण दिया जाएगा, अगर किसी भी प्रकार का अगर आपको हेल्प चाहिए तो यहाँ पे जो है सो हेल्प नंबर दिया गया है कि सहायता है तो बेल्टोन के हेल्पलाइन नंबर इतना तथा इतना पर कार्यालय अवधि में आप लोग संपर्क कर सकते हैं। उसके बाद बात करेंगे कि बहुत सारे कैंडिडेट को अभी भी बहुत सारी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है बहुत, तो हम उसको बताना चाहेंगे अगर किसी भी प्रकार का अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप लोग जो है सो कमेंट करें और हम आपको वो सारा इन्फॉर्मेशन देने का प्रयास करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख लिए कि जो है सो ये जो है सो बेल्टोन का जो है सो ऑफिशियल नोटिस दिया गया है। अगर आप लोग को ये ऑफिशियल नोटिस चाहिए तो आप लोग जो है सो देख सकते हैं। तो आप लोग जो है सो ये सारा चीज़ खुद अपने
से देख करके सारा चीज़ पढ़ सकते हैं। तो चलिए, और किसी भी प्रकार का कोई अगर आपको डाउट हो तो आप लोग जो है सो वीडियो में कमेंट करें और हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। और एडमिट कार्ड जो है सो आ ही जाएगा, तो आप लोग जो है सो अपना टाइपिंग में और शॉर्ट हैंड में लग जाइए और अच्छा से तैयारी करिए। तो चलिए हम लोग मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।